shape on it, would you just need that one kind of watching? الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق اللہ العظیم. معزز پردہ نشین خواتین, اللہ جل جلالہ و امن والہ کا بے انتہا فضل اور اس کا بڑا کرم ہے. اس نے ہمیں ایمان کی نعمت سے مالا مال کیا اور پھر دنیا میں اپنا قرب دینے کے لیے مختلف قسم کی اس نے ہمیں عبادت عطا فرمائی ہے. ان عبادتوں کا مقصود یہی ہے کہ اللہ کے بندے اس کی بندیاں اللہ سے قریب ہو جاوے, اللہ سے اپنا تعلق جوڑ لے, اللہ کی معرفت حاصل کرے. یہی ہمارا زندگی جینے کا مقصد ہے. اللہ یہی چاہتا ہے کہ میرے بندے, میری بندیاں مجھ سے قریب ہو جائیں. اپنی دنیا کی زندگی کی حاجتیں ضرورتیں بھی اللہ سے مانگیں, اسی کو پکاریں, اسی کا نام لیں, اسی کی یاد میں لگیں. دنیا میں بھی دیکھتے ہیں کہ ہر انسان, چاہے مرد ہو یا عورت, اپنے محسن کے گون گاتے ہیں. جن کا احسان ہوتا ہے تو احسان کرنے والوں کی تعریف کرتے ہیں. اولاد اپنے والدین کی تعریف کرتی ہیں کیونکہ والدین نے پالا, پوسا, مشقتیں اٹھائی اور ان کی پرورش کی ہیں, ان کو کھلایا پلایا ہے, ان کی راحت آرام کا خیال کیا ہے. سب سے بڑے محسن والدین ہوتے ہیں. ایسے لوگ لوگوں پر احسان کرتے ہیں تو ہر انسان اپنے احسان کرنے والوں کے نیچے دبا ہوا ہوتا ہے. اللہ سے بڑا اور محسن کون ہو سکتا ہے؟ سب سے بڑا ہمارا محسن ہے, اس نے ہمیں پیدا کیا. ہم تو کچھ بھی نہیں تھے, ہمارا وجود بھی نہیں تھا, ہم کسی شکل میں نہیں تھے. یہ انسانی شکل اللہ ہی نے ہم کو دی اور ہم کو زندگی دی, دنیا میں بھیجا اور پھر زندگی میں ہزاروں نعمتوں سے نوازا ہے. آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت دی ہے, کانوں میں سننے کی طاقت دی ہے, دماغ میں سوچنے کی صلاحیت دی ہے, ہاتھوں میں پکڑنے کی طاقت دی ہے, پیروں میں چلنے کی طاقت دی. پھر اب یہ جدید ریسرچ کے زمانے میں اور اللہ کی نعمتوں کا پتہ چلتا ہے کہ خون اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہیں, اور پھیپھڑے کتنی بڑی نعمت ہیں, اور گردے کتنی بڑی نعمت ہیں, اور دل کتنی بڑی نعمت ہیں, اور ایسی کروڑوں نعمتیں ہیں جو ہمارے اس جسم میں چھپی ہوئی ہیں, جو ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں. یہ ساری نعمتیں دینے والا صرف اور صرف ایک اللہ ہے. اسی نے پیدا کیا, وہ حاجتیں ضرورتیں پوری کر رہا ہے. تو وہ ہمارا سب سے بڑا محسن ہے, وہی ہمارا سب سے بڑا مددگار ہے. اس اللہ کا ذکر کرنا, اس اللہ کا نام لینا, اس اللہ کی تعریف کرنا, اسی اللہ کی پاکی بیان کرنا اور اسی اللہ کے سامنے جھکنا, یہ بندوں کے ذمے ہیں. اسی لیے اللہ پاک نے اپنی عبادت کے طریقے اپنے رسول کے ذریعے سے سمجھائے ہیں. نماز پڑھنے کا طریقہ بتایا, روزہ رکھنے کا طریقہ بتایا ہے, زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ بتایا ہے, حج کرنے کا طریقہ بتایا. یہ بنیادی چار عبادتیں ہیں اور ایمان یہ سب کی اصل اساس ہے. یہ پانچ چیزیں ہیں جس پر اسلام کی عمارت قائم ہے. ایمان, نماز, روزہ, زکوٰۃ اور حج.
इन इबादतों का तरीक़ा हुजूर अलैहिस्सलाम ने बताया कि नमाज कैसे पढ़नी है। नमाज बड़ी इबादत है, अहम तरीन इबादत है, अल्लाह के क़ुर्ब का बड़ा ज़रिया है। पाँचो वक्त की नमाज अल्लाह ने हर आक़िल बालिग मुकल्लफ मुसलमान पर फ़र्ज़ की है और अहतमाम नमाज का हुक्म दिया है कि नमाज की पाबंदी करें, अहतमाम करें और शौक़ और रग़बत के साथ नमाज पढ़ें। अल्लाह अपनी बारगाह में हमें बुला रहा है, हम इस काबिल नहीं थे कि वो इतना बड़ा रब हमें अपनी बारगाह में बुलाता और नमाज की तौफीक दे देता। ये उसकी ज़र्रा नवाजी है कि उसने हमें अपनी बारगाह में बुलाया और रोज़ाना पाँच वक्त बुलाता है। नमाज की तरफ शौक़ से जाना चाहिए, खुशी से पढ़ना चाहिए, और इसलिए कि हमारा अल्लाह हमसे राज़ी हो जावे। हाँ, और नमाज के जो आदाब हैं, सुनन हैं, वाजिबात हैं, फ़राइद हैं, उसको सीख कर उसकी रियायत के साथ नमाज अदा करनी चाहिए। इन तमाम चीज़ों की रियायत के साथ, ताकि नमाज का सही नफ़ा हमको मिले। हम देखते हैं दुनिया में खाने पकाने की चीज़ों को जब तक उसकी पूरी रियायत के साथ और उसके तमाम अज्ज़ा को शामिल करके नहीं पकाया जाता, तब तक उस खाने में मज़ा नहीं आता। चाय बनाने के लिए चाय के सारे अज्ज़ा, दूध हैं, शक्कर हैं, चाय हैं और जो कुछ उसमें डाला जाता है, जब तक वो सारी चीज़ें नहीं डलती और तरीके से सलीके से उसको जब तक आग पर नहीं तपाते, वहाँ तक वो चाय तैयार होकर नहीं देते। सारे अज्ज़ा डाले हैं, आग पर तपाया नहीं है तो भी चाय नहीं बनेगी, और आग पर खूब तपाया है लेकिन जितने अज्ज़ा डालने के हैं वो सब डाले नहीं हैं तब भी चाय नहीं पकती। सालन बनाने के लिए उसके सारे अज्ज़ा डालना ज़रूरी है और उसको उतनी मकदार आग पर पकाना ज़रूरी है जितनी देर में अच्छी तरह से पक जावे। ऐसे खाली वज़ू करके उठक बैठक कर लेने से नमाज नहीं हो जाती, बल्कि इस बागे वज़ू का हुक्म दिया कि अच्छी तरह से वज़ू करो, सारे अज़ा को तीन तीन मरतबा अच्छी तरह धोना जो सुन्नत है, और इत्मीनान के साथ वज़ू, बैठ कर वज़ू करना सुन्नत है। इस वक्त ये नलों के ज़माने में, वॉश बेस के ज़माने में लोगों को वज़ू का ही तरीक़ा नहीं मालूम रहा कि वज़ू बैठ कर किया जाता है। बहुतों को देखते हैं खड़े खड़े वज़ू कर लेते हैं, बल्कि बैठ कर वज़ू करें। पहले नंबर की कोशिश तो अगर लोटे से कर सकते हैं तो लोटे से ही बेहतर है, तो उसमें पानी कम इस्तेमाल होता है। अगर नल पर करते हैं तो नल को कम खोलें, थोड़ा सा खोलें, हल्का बिल्कुल, और अच्छी तरह वज़ू करें। अपने घर के ऐसे कमरे में जहाँ कोई गैर महरम की आमद और रफ्त नहीं है, सुकून और यकसुई वाला कमरा है, वहाँ ठहर कर इत्मीनान से नमाज़ पढ़े। जैसे हम अपने आराम करने के लिए यकसुई वाला कमरा तलाश करते हैं कि जहाँ शोर शराबा न हो, कोई जगाने वाला न हो, कोई हरज पैदा करने वाला न हो, ऐसी जगह, ऐसे कमरे में अपने आराम पसंद करते हैं। ऐसे नमाज पढ़ने के लिए ऐसी जगह तलाश करें जहाँ हम और हमारे अल्लाह के अलावा तीसरा कोई न हो, ताकि यकसुई के साथ नमाज़ पढ़ सकें, अल्लाह के इस फरीज़े का हक़ अदा कर सकें हम, और हमारी नमाज ऐसी हो जो बारगाह खुदाबंदी में काबिल कबूल हो। इसलिए कोशिश करें कि अपनी नमाज को अच्छी बनावें, नमाज के फ़राइज़ सीखें, वाजिबात को सीखें, सुन्नतें मालूम करें, नमाज में पढ़ने की जो मसनून किरात हैं उसको मालूम करें कि कौन सी नमाज में क्या किरात करनी है, ज़ुहर फजर ज़ुहर की किरात क्या है, असर और ईशा की किरात क्या है, और मगरिब की किरात क्या है। उन सूरतों को पढ़ेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सूरतों का अहतमाम किया नमाज में, हुज़ूर अलैहिस्सलाम का इत्तिबा करेंगे तो हमारी नमाज जल्दी कबूल हो जाएगी, वो नमाज रद्द नहीं होगी, अल्लाह पाक उसे कबूल कर लेगा, क्योंकि हुज़ूर के तरीक़े पर हैं। हुज़ूर का हर तरीक़ा अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल है, और आपके अलावा के जितने तरीक़े सब नाकाबिल कबूल हैं। इसलिए इसकी कोशिश करें,
ये मुबारक महीना इस वक्त है तो नमाजों में खूब जी लगावें। हाँ, फितरतन रमज़ान में दिल में नरमी आ जाती है, इबादत का ज़ौक़ बढ़ जाता है। अक्सर लोग अपने घरों में ज़्यादा रहते हैं रोज़े की हालत में, ये बड़ी अच्छी चीज़ है और इबादत की तरफ रुझान बढ़ जाता है। नमाजों की पाबंदी करते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये अल्लाह ही की तौफीक है, ये बड़ी सआदत है। अल्लाह पाक ज़िंदगी पर हमें इस पर इस्तिकामत नसीब फरमा दे। और जैसे रमज़ान में पाबंदी कर रहे हैं, अल्लाह ताला पूरी ज़िंदगी जो है ऐसी पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह से दुआ मांगे इसकी और खूब जी लगावें। हाँ, ईशा की नमाज के बाद तरावी है, तरावी बहुत बड़ी सुन्नत है, इसको तर्क न करें बल्कि जी लगाकर तरावी पढ़ें, आराम से पढ़ें, जल्दी न मचावे तरावी में। 20 रकात है सर से बोझ उतारने के लिए नहीं है, 20 रकात है अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के साथ बातें करने का मौका मिले, ज़्यादा से ज़्यादा बारगाह खुदाबंदी में हाज़िरी का मौका मिले, ज़्यादा से ज़्यादा सजदों में और रुकों में वक्त गुजारने का मौका मिले। इसलिए तरावी में खूब जी लगावें, जान खपावें, तरावी के वक्त में अपने आप को फारिग कर लें। फ़राइज़ अपनी जगह पर हैं, फ़र्ज़ नमाजों के बाद रमज़ान के इस मुबारक महीने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तरावी की ताकीद फरमाई। इसलिए तरावी को एहतिमाम से अखीर रमज़ान तक पढ़ते रहें, अखीर रमज़ान तक पढ़ें, अपने औकात को इबादत में मशगूल करें। जो मकसद ज़िंदगी है, किसी औरत को आपने अपने घर में काम करने के लिए मुतय्यन किया है तो उसका आपके घर आने का मकसद आपके घर का काम है, कि वो झाड़ू लगावे, बर्तन धो लेवे, कपड़े धोवे और आपका घर का छोटा मोटा काम कर दे, ये उसकी ड्यूटी है। अगर वो औरत आपके घर आकर बैठी रहती है, बातें करती है, आप उसको गवारा नहीं करेंगे, इसके ज़िम्मे तो काम किया था, ये तो बैठे बातें करती रहती है। दुनिया में अल्लाह ने हमको भेजा है तो हमारा मकसद ज़िंदगी इबादत है, हमारा ज़्यादा वक्त इबादत पे गुजरना चाहिए। हाँ, उस इबादत के साथ आराम का तकाजा है तो अल्लाह ने आराम करने की इजाज़त दे दी, भूख लगी है खाने का तकाजा है खाने की इजाज़त दे दी, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की खुदा ने इजाज़त दे दी है, लेकिन असल हमारी ज़िंदगी का मकसद इबादत है। खूब इबादत में लगें, कुरान पढ़ें और कुरान को सही पढ़ें, तरतील से पढ़ें, आहिस्ता आहिस्ता ठहर ठहर कर पढ़ें। आहिस्ता पढ़ना नहीं आता है, किसी पढ़ने वाले से सीखें, अपने शोहर से, अपने भाई से, अपने अब्बा से, अपने बेटे से, या घर की औरतों में जिनको सही पढ़ना आता उनसे सीखें और अच्छी तिलावत करें। कुरान अल्लाह की किताब है, ये किताब इलाही हैं, दस्तूर हयात हैं, हिदायत की किताब हैं। नियत करके पढ़ें कि या अल्लाह इस किताब में से हमें हिदायत दे दे, इस किताब में से हमें इल्म दे दे, इस किताब का नूर हमारे दिलों में बिठा दे, इस किताब के ज़रिए हमें नजात दे दे, इस किताब को हमारी नजात का ज़रिया बना दे। ऐसी नियत करें, कुरान पढ़ के फिर दुआ मांगें। हाँ, इसी में अपना वक्त गुजारें, अपना ज़ौक़ बदल दें। बातें करने का ज़ौक़ है, लायानी करने का ज़ौक़ है, खेल कूद का ज़ौक़ है, सोशल मीडिया पर ईरान तुरान करने का ज़ौक़ है, ये सारे गुनाह के काम हैं और अल्लाह पाक ने गुनाहों से बंदों को रोका है, अपनी बंदियों को रोका है कि गुनाह न करें। हाँ, और ज़मीन पर कोई जगह अल्लाह ने नहीं बनाई कि जहाँ गुनाह किया जाए, कोई जगह नहीं है, नेकी करने के लिए पूरी ज़मीन बनाई है। इसलिए अपने आप को नेकियों की तरफ ले जावें, दिलों में नेकियों की रग़बत पैदा करें, अल्लाह से मांगें। हदीसों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु को एक दुआ सिखाई और कहा कि मुआज़, इस दुआ को हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ते रहना और इसको कभी न छोड़ना। वो दुआ ये थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक, कि या अल्लाह तेरे ज़िक्र पर और तेरे शुक्र पर और अच्छी इबादत पर मेरी मदद फरमा। अल्लाह से मदद मांगे कि अल्लाह नमाज़ पढ़ने पर हमारी मदद फरमा, कुरान पढ़ने पर हमारी मदद फरमा,
तेरा शुक्र करने पर हमारी मदद फरमा, हमारे किसी बदामली की वजह से हमको नेक कामों से महरूम न फरमा। अल्लाह से तौफीक मांगे, दुआ मांगे कि अल्लाह तू ही तौफीक देता है, हमारी तौफीक में इजाफा कर दे, हमारी नमाज को जानदार बना दे, तेरा जिक्र करने की हमें तौफीक दे दें। हाँ, मुबारक है वो ज़बानें जिन ज़बानों पर सुबह शाम अल्लाह का नाम है, मुबारक हैं वो ज़ातें जो सुबह शाम खुदा के सामने रोने में, गिड़गिड़ाने में, उसकी इबादत में, उसकी मखलूक की खिदमत में लगे हुए हैं। इस मुबारक महीने में अल्लाह से मांगें, इसकी कोशिश करें, अच्छी नमाज की, अच्छी इबादत की, अच्छी तिलावत की। रोज़ा हैं तो अच्छा रोज़ा बनावें, रोज़े में जैसे खाने पीने से बच जाते हैं ऐसे गुनाहों से अपने आप को बचावें, गीबत से बचावें, चुगली से बचावें। तेरी मेरी करने से कोई फ़ायदा नहीं है, अपने घर के माहौल में ज़्यादा रहें, अपने बच्चों के साथ, अपने भाई बहनों के साथ, अपने वालिदैन के साथ घर के माहौल में रहें, और घर के माहौल को भी साफ़ सुथरा बनावें गुनाहों से। एक तो है कि कचरे से हमने घर को साफ़ कर लिया और साफ़ सुथरा कर दिया, लेकिन अगर घर में गुनाह हैं, गीबतें हो रही हैं और चुगली हो रही हैं और तेरी मेरी हो रही हैं, लायानी हो रही हैं, तो फिर उस घर में खैर बरकत नहीं होती, रहमत के फरिश्ते वहाँ नहीं ठहरते। बाज़े गुनाह ऐसे होते हैं जिन गुनाहों की वजह से बंदा अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है, इसलिए अपने घरों को इन चीज़ों से भी पाक कर लें, सबके साथ भला बर्ताव करें, सबको अपना समझें कि सब हमारे हैं, सब हमारे हैं। हाँ, दिल को बड़ा करें, दिल वसी हो जाएगा तो दिल में सबके लिए जगह बन जाएगी, और दिल को तंग कर देंगे तो फिर अपनों के लिए भी जगह नहीं रहेगी। अल्लाह की इबादत के साथ, अल्लाह के बंदों के साथ, बंदियों के साथ, अपने भाइयों के साथ, बहनों के साथ, वालिदैन के साथ, औलाद के साथ, करीबी रिश्तेदारों के साथ, पड़ोसियों के साथ हुस्ने सुलूक की नीयत करें कि सबसे हुस्ने सुलूक करना है, सबके साथ अच्छा बर्ताव करना है। इसका हुक्म दिया है हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया सिलमन फताक, कि तुम उनसे जोड़ो जो तुमसे तोड़ते हैं, उनसे हम जोड़ेंगे। वाफ अमन जुलमक, जो तुम पर जुल्म करे उनको माफ़ कर दो, जो तुम पर जुल्म करे उन्हें माफ़ करो। वाहसिन इलामन असा इलैक, और जो तुम्हारे साथ बुरा सलूक करें तुम उनके साथ अच्छा सलूक करो। बुराई का बदला बुराई नहीं होता, बुराई भलाई से दफ़ा हो जाती है, जैसे आग आग से नहीं बुझाई जाती, आग बुझाने के लिए पानी है, अंधेरा अंधेरे से नहीं जाता, अंधेरा दूर करने के लिए उजाला है, ऐसे बुराई को दूर करने के लिए भलाई है। हाँ, कुरान में भी अल्लाह ने इसी का तज़किरा किया, वला तस्तविल हसनतु वलस्सय्यिअह इदफा बिल्लती हिय अहसन, अच्छे तरीके से दिफा करें, भलाई का मामला करें, सुलूक करें अल्लाह को राज़ी करने के खातिर, और हम कुछ नहीं चाहते, अल्लाह को राज़ी करने के खातिर अल्लाह के बंदों के साथ अच्छा मामला करें, एहसान करें। हाँ, एहसान करने वालों को अल्लाह पसंद करता है, इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुहसिनीन, एहसान करें, सब पर एहसान करें। एहसान करने के लिए मालदार होना ज़रूरी नहीं है, अल्लाह ने जो हमें वसत दी है, जो इस्तेदाद दी है अपने माल से, अपनी जान से अल्लाह के बंदों की, और फिर उन अल्लाह के बंदों में वालिदैन हैं, भाई बहन हैं, करीबी रिश्तेदार हैं, तो और ज़्यादा सवाब बढ़ जाएगा। सब पर एहसान करें, सबके साथ भला सलूक करें, और किसी की तरफ से अगर कोई तकलीफ़ है तो उस तकलीफ़ को बर्दाश्त कर लें। बर्दाश्त करना सीख लिया तो दुनिया में बहुत बड़ा काम सीख लिया, बर्दाश्त करना सीखा है, बहुत बड़ा काम है ये बर्दाश्त करना। हाँ, छोटों से भी बड़ों से बर्दाश्त करें, झील लें, अल्लाह बर्दाश्त करने वालों के साथ है, सब्र वालों के साथ हैं। कुरान में अल्लाह कह रहा है इन्नल्लाह मअस्साबिरीन,
कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, ये बहुत बड़ी बात है। सब्र के साथ अल्लाह की मईयत नसीब हो जाती है, जो बहुत बड़ा मकाम है। हाँ, बर्दाश्त करना सीखें, झेलना सीखें। जैसे अपने औलाद को सब झेलते हैं, हाँ, जवान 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 लड़कियाँ, उनका एक बच्चा दो बच्चा है, रात रात पर जगाते हैं बच्चे, वो वहाँ सब्र कर जाती है। लेकिन वही जवान बच्ची अगर सास ने कुछ कह दिया तो उखड़ जाती है, लड़ाई करके भाग जाती है। वही जवान बच्ची अगर घर में किसी से कुछ हो गया तो मामूली सी बात में बड़ा झगड़ा कर देती है, अपने बच्चे का सब कुछ बर्दाश्त कर लेती है, किसी को कहती भी नहीं। सबको बर्दाश्त करें, सबको झीलें, अपनी तरफ से किसी को तकलीफ न दें। हदीसों में कि अपनी तरफ से तकलीफ न दें, अपने हाथ से और अपनी ज़बान से किसी मुसलमान को तकलीफ न पहुँचाएं, और दूसरों से तकलीफ पहुँचे तो झेल लें, बर्दाश्त कर लें, माफ़ कर दें। अल्लाह के लिए माफ़ करने का मज़ा बड़ा है, बदला लेने के मुकाबले में माफ़ करना ये बड़े लोगों का काम है। बड़े दिल वाले, बड़े जिगर वाले माफ़ करते हैं, बदला नहीं लेते। अल्लाह माफ़ करता है क्योंकि अल्लाह सबसे बड़ा है। माफ़ करना ये बड़ों का काम है, अल्लाह माफ़ करता है, वो सबसे बड़ा है। वो कह रहा है इन्नल्लाह गफूर रहीम, बड़ा बख्शने वाला, बड़ा रहम करने वाला है। ये अल्लाह की सिफत है। माफ़ करने की आदत बनावें ताकि ताल्लुकात साजगार हो जावे। हाँ, इससे ताल्लुकात में हुस्न पैदा हो जाएगा, माफ़ करने से मुआशरत अच्छी हो जाएगी, बहुत सारे तकलीफ़ें दूर हो जाएगी माफ़ करने से। और अगर माफ़ नहीं किया, दिल में रखा, तो धीरे धीरे वो कीना हो जाएगा, दिल मैला हो जाएगा, दिल गंदा हो जाएगा, किसी काम में मज़ा नहीं आएगा। हाँ, कि दिल गंदा है, दिल मैला है, और कीने वाले दिल वालों की अल्लाह मग़फ़िरत नहीं करता, जिनके दिलों में कीना है अल्लाह मग़फ़िरत नहीं करता। पता ताल्लुक़ ही करने वालों की रमज़ान के मुबारक महीने में शब कदर में भी मग़फ़िरत नहीं होती, जो रिश्ते नाते तोड़ते हैं। वालिदैन के नाफरमानों की रमज़ान के महीने में शब कदर में भी मग़फ़िरत नहीं होती, जिन्होंने अपने वालिदैन को सताया है, नाफरमानी कर रखी है। और शराब का जो आदी हो, उसकी भी रमज़ान के मुबारक महीने में भी मग़फ़िरत नहीं होती। अल्लाह इन बुराइयों से हमारी हमारी औलादों की हिफाजत फरमावे। इसलिए कोशिश करें कि अपने आप को पाक साफ करें, दिल बड़ा करें, अल्लाह के बंदों की मखलूक की खिदमत का जज्बा बनावें, अपनी जान से, अपने माल से, हर एक को काम आवें। ये बड़ी खूबी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बावजूद ये कि आप बड़े थे, सबके काम आते थे, सब पर खर्च करते थे, आपके पास से कोई मांगने वाला कभी वापस नहीं गया। मांगने वाले से मुराद ये जो फ़कीर आते वो नहीं, रस्मी फ़कीर जो कटोरा लेकर आते हो, आपके पास लोग आते थे अपने मसाइल लेकर, रिश्तेदार भी आते थे, अजनबी भी आते थे। कोई भूखा आता था कि हमारे घर खाना नहीं है, कोई कपड़े का मुतालबा लाता था, कोई और काम लेकर आता था, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को ना नहीं कहा। यहाँ तक कि एक मौके पर एक देहाती आया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर दो चादरें थी पहनी हुई, उसने आकर कहा या रसूल अल्लाह, ये आपकी पहनी हुई चादर है, मुझे दे दो। और कहा कि इन चादरों से जब मैं मर जाऊँगा तो कफन बनाऊँगा, यानी अभी जीते जी उसको ज़रूरत भी नहीं थी, वो तो मरने के बाद कफन बनाने के लिए मांग रहा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में तशरीफ़ ले गए और आपके पास दूसरी एक ही चादर थी, एक चादर पहनकर आए और वो दो चादरें उस देहाती को दे दी कि किसी मांगने वाले को मना नहीं किया आपने। हाजतमंदों की ज़रूरतें पूरी करते थे, खाना खिलाते थे, हाँ, फ़र्ज़दारों के कर्ज़े चुकाते थे। आपने माल से मोहब्बत नहीं की, अपने घर में माल जमा नहीं किया, जो सारी बुराइयों की जड़ हैं। इसलिए कोशिश करें अल्लाह के बंदों के काम आवें।
बंदों में वालिदैन का सबसे बड़ा हक है, अपने माँ बाप की खिदमत करें। हाँ, और शोहर के वालिदैन भी जो हैं वो वालिदैन का दर्जा रखते हैं। हाँ, बहुओं से हमारी गुजारिश है कि शोहर के वालिदैन जो हैं वो भी माँ बाप की तरह है। चाहे शरीयत में मसाइल अपनी जगह हैं, क्या चीज़ फ़र्ज हैं, क्या चीज़ वाजिब हैं, क्या चीज़ सुन्नत हैं, लेकिन खिदमत ऐसी चीज़ है कि किसी जानवर की भी खिदमत की है तो खुदा खिदमत का सिला देता है। खिदमत की फ़िज़ा बनावें, अपने बूढ़ों का ख्याल करें, वालिदैन हो या करीबी रिश्तेदारों में कोई और हैं बजाय वालिदैन के, उनकी खिदमत करें, उनको राहत पहुँचावें कि अब वो खिदमत से माजूर हो गए तो उनकी खिदमत करें, उनसे हुस्न सलूक करें, उनको वक्त दें, ये भी उनका हक है कि उनके पास बैठें। उनकी बाज़े बातें अच्छी नहीं लगती लेकिन वो बातें भलाई की होती हैं, खैर की होती हैं, हमारे हक में नफ़े की होती हैं। उनको वक्त दें, उनकी खिदमत करें, एक माहौल और फिज़ा हमवार करें। इस एक दूसरों के काम आने की कोशिश करें। ये मुबारक महीने का एक पैगाम ये है, ये गमखारी का महीना है। हाँ, एक दूसरों के साथ एहसान करने का महीना है, इसीलिए हुजूर ने रोज़ा इफ्तार कराने की फजीलत बताई और खैरख्वाही करने की फजीलत बताई। खूब इसका एहतमाम करें। जिनको अल्लाह पाक ने माल दिया है, जिनके पास सोना चांदी है, वो अपने माल की ज़कात अदा करें। इस वक्त तकरीबन 40-41 हज़ार रुपये निसाब बनता है ज़कात का, कि जिनके पास अपनी ज़रूरियात से ज़ायद 40-41 हज़ार रुपये रोकड़ या उतना सोना या सोना चांदी मिलाकर या उतना चांदी है या उतना माल तिजारत है जो तिजारत की नीयत से रखा हुआ है, तो इनके ऊपर ज़कात वाजिब हो जाती है। उलमा से मसाइल पूछें, अपने माल की ज़कात अदा करें, चाहे सोना पहनने का हो या न हो, पड़ा हुआ हो तब भी उस पर ज़कात है, पहना हुआ हो तब भी ज़कात है, बेचने का हो तब भी ज़कात है। ज़कात के मसले मालूम करें, अपने माल की ज़कात गरीबों को पहुँचावें और ज़कात की तहकीक करके दें, हर किसी को न दे दें। बहुत से लोग देखने में गरीब होते हैं लेकिन हकीकत में गरीब नहीं होते, उनका रहन सहन सादा होता है, बाकी उनके पास माल होता है। इसलिए अच्छी तरह तहकीक करें, इसलिए कि ज़कात फ़र्ज़ है। हाँ, नफल सदक़ात हैं, हदिया हैं, वो दे दिए हरज नहीं, लेकिन ज़कात फ़र्ज़ है। नमाज पढ़ने के लिए जैसे वज़ू करना फ़र्ज़ है, बग़ैर वज़ू के नमाज नहीं होती, ऐसे सामने अगर मुस्तहिक नहीं होगा तो ज़कात अदा नहीं होगी। अपने मालों की गिन गिन कर ज़कात अदा करें, ज़कात से माल महफूज हो जाता है। हदीस में आता है, जिस माल की ज़कात अदा कर दी गई उस माल को न आग जला सकेगी और न पानी डिबो सकेगा, माल इससे महफूज हो जाता है। इसलिए अपने मालों की ज़कात अदा करें। अपनी बच्चियां जो जवान हो गई हैं, अब उन पर ज़कात वाजिब होगा। हाँ, नाबालिग पर ज़कात नहीं है, लेकिन जो बालिग बच्चे बच्चियां हैं उन पर भी ज़कात है अगर वो मालदार है। इसलिए हिसाब करें, तहकीक करें, मसले पूछें और ज़कात अदा करें। और ये अय्याम अब मुबारक, ये दूसरा आशरा भी तकरीबन आधा हो गया, आगे तीसरा आशरा रमज़ान के मुबारक अय्याम हैं, तो इसकी कदर और बढ़ा दें। शुरू शुरू में रमज़ान का बड़ा जोश व खरोश रहता है, मर्दों में भी देखते हैं नमाज में बड़ी पाबंदी करते हैं, तरावी पढ़ते हैं, लेकिन जैसे जैसे रमज़ान के दिन गुजरते जाते हैं लोग ईद की तैयारी में लग जाते हैं। हालाँकि हमारी ईद तो हमारा मौत का दिन है, जो हकीकी ईद है हमारी। ये ईद तो शरीयत ने मुतय्यन किए, इसलिए ईद के अमाल ज़रूर करेंगे। सदक़े फितर निकालना, ईद के दिन अच्छे कपड़े पहनना, अच्छा खाना, ईद की नमाज मर्दों के लिए है। लेकिन हमारी हकीकी ईद, जो खुशियाँ मनाने का जो हकीकी दिन होगा, वो तो हमारा मौत का दिन होगा, कि जिस दिन हमारी अल्लाह से मुलाकात होगी, उस अल्लाह से मुलाकात होगी जिसने हमें पैदा किया है। अरे कोई बच्चा अपनी माँ से एक साल दो साल दूर रहे, फिर माँ से मुलाकात हो तो कितनी खुशी होती है कि मेरी उस माँ से मेरी मुलाकात होगी जिसने मुझे जना है।
तो जिस अल्लाह ने हमको पैदा किया है, माँ के रहम में जिसने हमको बनाया था, उस अल्लाह से मुलाकात का दिन हमारा खुशी का दिन होगा, वो हकीकी ईद हमारी होगी। और इस ईद में जो है हम वो काम करेंगे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए हैं। ऐसा ना हो कि ईद के नाम पर हमारे 15 रोज़े बर्बाद हो जावे, ईद की तैयारी के नाम पर कभी कपड़े ख़रीद रहे हैं, कभी जूते ख़रीद रहे हैं, कभी बच्चों का कुछ ले रहे हैं, कभी इनका ले रहे हैं, कभी किसी के शौक पूरे हैं, कभी किसी के शौक पूरे कर रहे हैं, और लोगों के शौक पूरे करने में हम अल्लाह की अम्र को और अल्लाह की तरफ से मुतय्यन करदा फ़राइज़ को ज़ाया कर दें, ये अक्लमंदी नहीं है। ईद के दिन तो वो कपड़े पहनना सुन्नत है जो हमारे पास पड़े हुए कपड़ों में अच्छे कपड़े हैं, नए कपड़े सिलाना सुन्नत नहीं है, नए कपड़े ख़रीदना सुन्नत नहीं है। हमारे पास जो मौजूद कपड़े हैं, 5 जोड़ी 7 जोड़ी 10 जोड़ी जो कपड़े हैं, उन कपड़ों में जो सबसे अच्छी जोड़ी है उसको ईद के दिन पहन लें, उसको जुमा के दिन पहन लें। लोग समझते हैं कि जब तक नया कपड़ा नहीं होगा ईद नहीं होगी हमारी, और नए जूते नहीं होंगे ईद नहीं होगी, नया दुपट्टा नहीं होगा तो ईद नहीं होगी। ईद तो अल्लाह के जिक्र का नाम है, ईद तो दुआ का नाम है, ईद तो तकबीर और तहलील का नाम है, ईद के खुतबे में यही पढ़ा जाता है। ईद तो अल्लाह से डरने वालों के लिए है, ईद खाने पीने का नाम नहीं है, ईद तो अल्लाह का जिक्र का नाम है। इसलिए ईद की ये तैयारी करें कि हमारे रमज़ान के दिन और ज़्यादा तिलावत में, जिक्र में, दुआओं में, अल्लाह के सामने रोने और गिड़गिड़ाने में और अल्लाह को राज़ी करने में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़े को पूरा करने में हमारी ईद गुजर, हमारा रमज़ान गुजर रहा हो। और ईद की रात में भी अल्लाह पाक ने इबादत का हुक्म दिया, लैलतुल जायज़ा जिसको करार दिया, इनाम की रात, उसका तज़किरा फ़ज़ाइल रमज़ान में हज़रत शेख ने किया है, उसको पढ़ें कि ईद की रात में क्या करना है, सदक़े फ़ितर देना है और अल्लाह के सामने रोना गिड़गिड़ाना है, अपनी इबादतों को कबूल करवाना है। ये अमाल है हमारे, इसलिए अब जैसे ये दिन गुजरे, आखिरी 15 दिन बचे हैं, इन 15 दिनों की कदर कर लें, हाँ इसकी खूब कदर करें। जैसे अभी तक घर से बाहर नहीं निकले, ना निकलें, हाँ यही कमाल है एक खातून का, एक मुसलमान औरत का, एक अल्लाह की नेक बंदी का, कि वो बग़ैर ज़रूरत के अपने घर से ना निकलें। जैसे रमज़ान के महीने में आपने अहतमाम किया है, अपने घर में ज़्यादा वक्त गुजारा है, ऐसे नियत कर लें कि अब ज़िंदगी भर जो है हमारा ज़्यादा वक्त घर में गुजरेगा। हाँ ज़रूरत के लिए निकलने की इजाज़त है, वालिदैन की मुलाकात के लिए जाना है, रिश्तेदारों की मुलाकात में जाना है, सिला रहमी करना है, या अपनी कोई ज़ाती हाजत ज़रूरत है जो बग़ैर निकले पूरी नहीं होगी, तो अपने घर से निकलना मना भी नहीं है, लेकिन पूरे पर्दे के साथ निकलें, हया के साथ निकलें, अपनी इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत के साथ निकलें। अपनी जवान बच्चियों को भी अभी से इसका आदि बनावें कि ये हमारी जवान बच्चियां बेटियां जो हैं वो अपने घर में रहने की आदि रहें, हाँ वो भी हया और पर्दे के साथ रहें, अपने घर में रहकर वो अपनी इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत करें, अपने अल्लाह की इबादत करें, और अपने घर के पाकीज़ा माहौल में रहकर वो अच्छे अख्लाक सीखें, अच्छा किरदार सीखें, वो अपनी ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा सलीका सीखें, इसकी कोशिश करें। इसके लिए बुज़ुर्गों ने घर में तालीम करने को कहा, ये जो फ़ज़ाइल की किताबें हैं जिसमें नमाज के फ़ज़ाइल हैं, रोज़ों के फ़ज़ाइल हैं, कुरान के फ़ज़ाइल हैं, एतिकाफ़ के फ़ज़ाइल हैं, तबलीग के फ़ज़ाइल हैं, माल खर्च करने के फ़ज़ाइल हैं, वालिदैन के हुकूक़ और उनकी फरमाबरदारी के फ़ज़ाइल हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम अज़वाज मुतहरात सहाबा किराम और सहाबियात की मुबारक ज़िंदगी का तज़किरा है, अल्लाह के नेक बंदों के किस्से हैं, ये मुबारक बातें अपने घर में ख़ुद पढ़ें, बच्चों बच्चियों को पढ़ के सुनावें, उनके जज्बात बनावें, अपनी नीयत ये करें कि हमें अपने इन बच्चों बच्चियों को अल्लाह के बंदे बनाने हैं, अल्लाह की बंदियाँ बनानी हैं, हाँ ये नीयत करें कि ये बच्चे बंदे बने, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुमाइंदे बने, इनको और कुछ बनाने की कोशिश न करें, वरना सारे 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 सारी डिग्रियां फेल हो जाएगी। अल्लाह के बंदे होंगे तो ये डिग्री काम लगेगी कि अल्लाह का बंदा है, अल्लाह कहेगा कि मेरा बंदा आया है, मेरी बंदी आई है, वरना दुनिया में जो कुछ चलन है सारे चलन ख़त्म हो जाएंगे। जैसे नोटों का चलन यहाँ पूरा हो जाएगा, कब्र में अमल चलेगा,
ऐसे दुनिया में जितने सारे चलन हैं सब चलन ख़त्म हो जाएंगे, एक चलन बाकी रहेगा कि अल्लाह का बंदा है, हुजूर का नुमाइंदा है, अल्लाह की बंदी है, हुजूर की नुमाइंदी बनकर आई है, ये चलन बाकी रहेगा। इसलिए अपने बच्चों बच्चियों पर मेहनत करें, उनको दीनदार बनावें, उनको नेक बनावें, उनको हाफिज़ बनावें, अल्लाह के कलाम से उनका रिश्ता जोड़ें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक बातें उनको सुनावें और तमाम किस्म के गुनाहों से अपने बच्चों बच्चियों को बचाने की कोशिश करें। जैसे उनको हम बीमारी से बचाते हैं, जैसे हम उनको नुकसान से बचाते हैं, जैसे हर किस्म की हलाकत से बचाते हैं, ऐसे अपने बच्चों बच्चियों को गुनाहों से बचावें, गुनाहों की राहों की तरफ न जाने दें। खुसूसन जवान बच्चियों की निगरानी करें, जवान बच्चों की निगरानी करें, हाँ उनके हाथ में मोबाइल न पकड़ावें, ये उनके लिए खैर की चीज़ नहीं है। उनको घर में रखें, घर के माहौल में उनको आमाल का आदि बनावें, नमाज का, जिक्र का, तिलावत का, इबादत का, खिदमत का, ये तरबियत हमारे ज़िम्मे है। इसलिए इस तरबियत के वास्ते घर की तालीम है कि घर में तालीम करके अपनी औलाद की, अपनी नस्ल की हम बेहतर तरबियत करें और फिर उन बच्चों के लिए दुआ करें कि अल्लाह हमारे बच्चों को नेक बना दें, इनको सालेह बना दें, हाँ इनके अंदर खूबी पैदा कर दें, तो हमारी एक तरफ कोशिश होगी, फिर हम उनके लिए दुआएं मांगेंगे, अल्लाह पाक इस औलाद को हमारे हक में रहमत बना देगा। इसलिए अपने घर की तालीम की पाबंदी करें, मोहल्ले की ये जो तालीम हो रही है हफ्तावारी, उसको साल भर अहतमाम करें। रमज़ान में इस वक्त मस्जिद में कारगुजारी आती हैं, सुनते हैं कि कमज़ोर कारगुजारी होती हैं, इतवार के दिन ये 11:30 से 12:30 का इतने आराम मिल जाने के बाद का वक्त है, अपनी दूसरी बहनों को आमादा करें, एक एक बहन को इसकी ज़रूरत समझावें कि तालीम के हलकों में शिरकत का क्या फ़ायदा है, हाँ उनको एक एक को ज़रूरत समझा कर उनको यहाँ शरीक करें, एक एक बहन ये वक्त एक घंटा कुर्बानी दे दें, एक घंटे का मसला है, एक घंटा थोड़ी कुर्बानी दें, अपनी राहत आराम की, अपने घर के कामकाज की तरतीब बना लें और ख़ुद भी पाबंदी से शिरकत करें। अपने घर में बहुएँ हैं, बहनें हैं, वालिदा हैं, खाला हैं, फूफी हैं, पड़ोस पड़ोस में आपके ताल्लुकात हैं, उनको बात करें कि सारी बहनें, हर मुसलमान खातून अल्लाह की बंदी है, वो हुजूर की नुमाइंदी हैं, उसके ज़िम्मे है कि खुद अपना दीन सीखें और दीन का काम करके दूसरों तक दीन पहुँचावें। इसलिए आप बहनों से हमारी गुजारिश है कि इन चीज़ों पर अमल की नीयत बनावे, अल्लाह से दुआ मांगे, अपने लिए भी दुआ करें, अपने वालिदैन के लिए दुआ करें, अपने मरहूमिन के लिए दुआ करें और हुजूर अलैहिस्सलाम की पूरी उम्मत के लिए खूब अल्लाह से मांगें, सबके लिए मगफिरत मांगें। ये मगफिरत का आशरा चल रहा है और सबके लिए हिदायत मांगें कि हिदायत वाली अल्लाह ज़िंदगी दे दे और पूरी दुनिया में बसने वाले एक एक इंसान के हक़ में हिदायत मांगे। अपने घर में रहते हम जितना कर सकते हैं उसमें कमी न करें। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाओ। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الفضل كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله ہماری مغفرت فرما يا الله ہماری مغفرت فرما ہمارے والدین کی مغفرت فرما يا الله ہمارے بھائی بہنوں کی ہمارے رشتہ داروں کی ہمارے اہل و عیال کی ہمارے عزیز و اقارب کی ہمارے دوستوں کی يا الله پوری پوری مغفرت فرما يا الله پوری امت کو معاف فرما دے يا الله پوری امت کو معاف فرما دے يا الله پوری امت کو معاف فرما ہم سب کو ہدایت نصیب فرما یا اللہ سیدھے راستے پر چلا دیں تو جیسا چاہتا ہے ویسا بنا دیں تیری مرضیات پر زندگی گزروا دیں تو نے اپنے فضل و کرم سے ایمان نصیب فرمایا رمضان جیسا مبارک مہینہ عطا فرمایا ہے یا اللہ ان نعمتوں پر شکر گزار بنا دیں اس مہینے کی قدردانی کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو روزے ہم نے رکھے ہیں تراویح پڑھی ہیں قرآن پڑھا صدقہ خیرات کیا ہے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے یا اللہ اپنی بارگاہ میں اپنے فضل و کرم سے قبول کر لے مالک ہمارا عمل ایسا نہیں کہ ہم تجھ سے قبولیت کا سوال بھی کر سکے لیکن مولا تو بہت بڑا قبول کرنے والا ہے یا اللہ ہمارے نماز روزوں کو ہماری تراویح اور تلاوت کو ہمارے صدقہ خیرات کو قبول فرما تیرے بندے بندیوں نے جو اعمال کیے ہیں مالک تو قبول فرما کر آئندہ ہمیں
یا اللہ ہدایت نصیب فرما اور بقیہ رمضان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ آئندہ روزہ رکھنے کی، تلاوت کرنے کی، تراویح پڑھنے کی اور اس میں مولا حسن پیدا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ تو جیسا چاہتا ہے ویسا عمل کروا دے، اپنی مرضیات پر زندگی گزروا دے۔ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما۔ یا اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کا اپنے فضل و کرم سے انتظام فرما۔ بے گھروں کو گھر نصیب فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما۔ یا اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے، بے نکاحوں کے نکاحوں کا انتظام فرما دے۔ یا اللہ تیرے بندے بندیوں کی کتنی ساری حاجتیں ضرورتیں ہیں مولا وہ تیرے سامنے رکھتے بھی ہیں۔ یا اللہ جو حاجتیں پوری ہونا ہماری مصلحت میں ہیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دے، اور یا اللہ جو چیزیں ہماری مصلحت میں نہیں ہیں تو ہمارے دل میں قناعت پیدا فرما دے، اور یا اللہ ہمیں راضی کر دے، تو ہم سے راضی ہو جا تو ہمیں اپنے سے راضی فرما لے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ پوری امت کے حال پر رحم فرما، پوری دنیا میں امن و امان کی فضائیں قائم فرما، مسلمانوں کی جان و مال، ایمان اعمال، عزت اور آبرو کی حفاظت فرما۔ یا اللہ یہ مبارک مہینہ ہے، دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے جس میں تو اپنی بندوں کی حاجتوں اور ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ یا اللہ اس مہینے میں بڑے بڑے انقلاب آئے ہیں، مولا پوری دنیا میں امن و امان کی فضائیں قائم فرما دے۔ یا اللہ پوری دنیا میں امن و امان کی فضائیں قائم فرما دے، عالمگیر ہدایت کا فیصلہ فرما دے، عرب و عجم کو ہدایت نصیب فرما دے، مولا عرب و عجم کو ہدایت نصیب فرما دے، اور یا اللہ ہدایت کی محنت کی طرف پوری امت کو راغب فرما دے۔ یا اللہ تو ہمارا بن جا، ہماری مدد فرما دے۔ مالک ہم تیری مدد کے محتاج ہیں، ہم تیری نصرت کے محتاج ہیں۔ قدم قدم پر ہماری مدد فرما، قدم قدم پر ہماری رہبری فرما، قدم قدم پر ہماری نصرت فرما۔ مولا نفس و شیطان کے حوالے ہمیں نہ فرما، یا اللہ تو ہمیں نفس و شیطان کے حوالے نہ فرما، پل چپکنے کے برابر تو ہمیں ہمارے نفس کے حوالے نہ فرما، نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما، برے ماحول سے، برے ماحول کے برے اثرات سے، یا اللہ بری صحبتوں سے ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں بچیوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہماری اور ہماری اولادوں کی عافیت کے ساتھ بہترین تربیت فرما۔ مولا مربی حقیقی آپ ہی ہیں، تربیت کرنے والی ذات آپ ہی کی ذات ہیں۔ مولا تو ہمارے بچوں بچیوں کی، ہماری اولادوں کی، ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کی اللہ بہترین تربیت فرما۔ یا اللہ قائد حقہ پر، اعمال صالحہ پر، اخلاق فاضلہ پر یا اللہ ہماری مدد فرما، سب کو مولا ان صفات سے متصف فرما۔ یا اللہ والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور دلوں کا سرور بنا، یا اللہ اولاد کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور دلوں کا سرور بنا، والدین کی امیدوں سے بڑھ کر بنا، اور یا اللہ علوم نافعہ سے ہماری اولادوں کو اور دنیا بھر میں پڑھنے والے بچے بچیوں کو مالا مال فرما دے۔ یا اللہ جو حفظ کر رہے ہیں ان کے سینوں میں قرآن کو جما دے۔ یا اللہ جو علوم حاصل کر رہے ہیں ان کو مولا علوم نافعہ سے مالا مال فرما دے، تمام قسم کے رذائل سے بچا دے۔ یا اللہ مسلمانوں کی جان و مال، ایمان اعمال، عزت آبرو کی حفاظت فرما، ہماری مساجد مکاتب کی حفاظت فرما، دینی مدارس کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، بیت المقدس کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو تیرے بندے بندیاں تیرے دربار میں حاضر ہوئے ہیں ان کی حاضری کو قبول فرما، ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ مقدر فرما، اور یا اللہ اس سال کا حج آسان فرما۔ یا اللہ اس سال کا حج آسان فرما، جن بندے بندیوں نے ارادے کیے ہیں مولا ان کے لیے سفر کرنا آسان فرما دے، حج کرنا آسان فرما دے، تمام صعوبتوں اور رکاوٹوں کو عافیت کے ساتھ دور فرما۔ مولا جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام و ایمان پر زندگی عطا فرما، جب موت کا وقت آئے مولا سچی پکی توبہ کے ساتھ تیری رضا والی موت نصیب فرما، کلمے والی موت نصیب فرما، یا اللہ تیرے راستے کی موت نصیب فرما، اور حضور کے مبارک دیار میں صحابہ کا پڑوس نصیب فرما، آخرت کی منزل آسان فرما، قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے، شدت حساب سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ حضور علیہ السلام کے مبارکاتوں جامع کوثر نصیب فرما، آپ علیہ السلام اہل بیت اور صحابہ کے ساتھ ہمارا حشر فرما۔ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما۔ صلی اللہ وسلم علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، رحمتک یا ارحم۔